नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे मैकेनिकल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम आपको जो वॉशिंग मशीन का ये इम्पेलर है दोस्तों घूम रहा है, ये आवाज़ कर रहा है दोस्तों, ये नीचे लग रहा है दोस्तों। इसको कैसे ठीक करें उसके बारे में आज आपको बताएंगे दोस्तों। तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें दोस्तों, ठीक है। सबसे पहले हम इसका इम्पेलर का जो नट है वो खोल लेंगे दोस्तों और इसको बाहर की तरफ निकालेंगे, ठीक है। ये आवाज़ कर रहा है दोस्तों, आप साउंड सुन सकते हैं किस प्रकार की आवाज़ कर रहा है, देख सकते हैं आप। इसके जो नीचे कॉर्नर बने हुए हैं नीचे की तरफ लग रहे हैं दोस्तों। तो हम आज इसको 5 मिनट में ठीक करेंगे दोस्तों, और उसके लिए आपको क्या करना है उसके बारे में हम आपको बताएंगे दोस्तों। और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें, और वॉशिंग मशीन से रिलेटेड वीडियो को लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ जाकर आप वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों ये देखिए, हम इसमें वार्सल डाल लेंगे दोस्तों, ठीक है। इसमें 2-3 वार्सलें डाल देंगे अच्छी तरीके से, ताकि ये इम्पेलर ऊपर की तरफ उठ जाए दोस्तों और नीचे ना लगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, हमने इसमें रबड़ डाल लिया है, वार्सल डाल लिया दोस्तों लोहे की, ठीक है। इसमें हमने पहले 1 वार्सल थी, अब हमने इसमें 3 वार्सलें डाल दी हैं, ठीक है दोस्तों। इसका कार्य ये होगा कि जो वार्सलें हमने डाली हैं वो ऊपर की तरफ उठ जाएगा इम्पेलर। तो हम चला के देखते हैं दोस्तों कि इसमें ये आवाज़ कर रहा है या नहीं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये अब आवाज़ नहीं कर रहा है, अच्छी तरीके से हमारी वॉशिंग मशीन चल रही है। थैंक यू दोस्तों, फिर मिलेंगे नई वीडियो में। आज के लिए इतना ही।